हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो जूनियर स्टूडेंट 1262 के लिए आप लोग टाइपिंग कर रहे होंगे और ज़्यादा दिन अब बचा नहीं है। 19 तारीख से एग्ज़ाम है, आपको पता है। तो आप देख सकते हैं कि हिंदी टाइपिंग का स्पीड मेरा 36 वर्ड पर मिनट आया है और 26 रिक्वायर्ड है। तो आप लोग भी ऐसे टाइप करते रहिए और अपना अपना स्पीड जल्दी से कमेंट करिए। और स्पीड बढ़ाने के लिए आप बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं। उसमें है कि आप शुरू में थोड़ा आराम से टाइपिंग करें, उसके बाद से थोड़ा स्पीड और बढ़ाएं और एक्यूरेसी पर ध्यान दें। थैंक यू।